तो मेरे पास अभी ये ओटेमो की टोटल 8 स्विचेस हैं एंड इनमें से आपके लिए कौन से बेस्ट हैं वो आप इनके साउंड एंड फंक्शन से चूज़ कर सकते हो। ये सभी स्विचेस मेनली 3 टाइप की होती हैं, लीनियर, क्लिकी एंड टैक्टाइल। तो ओटेमो में ये सारी स्विचेस लीनियर है, ये सारी टैक्टाइल है एंड ये क्लिकी है। लीनियर स्विचेस जो हैं ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड की तरह ही होती हैं, ये स्मूथली बॉटम तक जाती हैं, इसमें क्लिक्स या बम्प जैसा कुछ फील नहीं होता है। एंड ये स्विचेस मेनली गेमिंग के लिए बेस्ट होती हैं क्योंकि इसमें मल्टीपल स्विचेस को फास्ट प्रेस करने में आसानी होती है। बाकी ये क्लिकी स्विचेस में हाफ की प्रेस करने में ऐसे टिक टिक की साउंड आती है, उसके बाद ये बॉटम आउट होती है एंड ये क्लिक आपको हैंड में फील भी होता है। तो ये स्विचेस मेनली टाइपिंग के लिए बेस्ट रहती हैं क्योंकि इसमें की प्रेस करने पर क्लिक का फीडबैक मिलता है, तो इससे पता चलता है कि की प्रेस हुई है या नहीं। बाकी ये स्विचेस काफ़ी लाउड होती हैं जो कि लाइब्रेरी एंड ऑफिस वगैरह में लोगों को काफ़ी इरिटेट कर सकती है। नेक्स्ट है टैक्टाइल स्विचेस। तो ये स्विचेस भी सेम क्लिकी स्विचेस जैसी ही होती हैं, इसमें भी क्लिक्स या बम्प जैसा फीडबैक मिलता है, लेकिन ये लीनियर स्विचेस जितनी ही साइलेंट होती हैं। तो अगर आपको क्लिकी स्विचेस विदाउट क्लिक नॉइस का चाहिए तो आप इसे चूज़ कर सकते हो। ये स्विचेस मेनली टाइपिंग के लिए अच्छी रहती हैं, लेकिन थोड़ी बहुत गेमिंग भी इससे कर सकते हो। एंड लास्ट में एक साइलेंट कैटेगरी की स्विच भी आते हैं, तो इसमें सारे टाइप के स्विचेस रहते हैं, लीनियर, टैक्टाइल एंड क्लिकी। ये 100% साइलेंट होती हैं, इसमें कोई भी नॉइस नहीं आती है। तो आपको ये लीनियर, टैक्टाइल एंड क्लिकी स्विचेस के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया आ गया होगा। तो अभी मैं सारे स्विचेस का एक एक करके आपको रिव्यू देता हूँ। तो ये हैं ओटेमो रेड एंड ये मैंने 125 रुपीज़ की 20 पीसेस परचेज़ किए हैं। ये लीनियर टाइप की स्विचेस हैं। ये सारे स्विचेस स्मूथ ही है, एक दो स्विचेस स्क्रैची आ जाती हैं तो उतना तो चलता है। तो ये स्विचेस आप गेमिंग वगैरह ज़्यादा करते हो तो आप इसे कंसिडर कर सकते हो। नेक्स्ट है ओटेमो ब्लू। ये भी सेम प्राइस में आती हैं, 125 की 20 पीसेस। ये क्लिकी टाइप की स्विचेस हैं तो टाइपिंग के लिए बेस्ट रहेगी एंड ये थोड़ी लाउड भी होती है। नेक्स्ट है साइलेंट हनी पिच V1। ये 325 की 20 पीसेस आते हैं एंड ये लीनियर हैं एंड काफ़ी साइलेंट हैं। आप दूसरी लीनियर स्विचेस के कंपेयर में भी सुन सकते हो। तो अगर आप टाइपिंग एंड गेमिंग करते वक्त किसी को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हो तो ये स्विचेस आपके लिए बेस्ट हैं एंड ये स्विचेस मेरी फेवरेट है। नेक्स्ट है साइलेंट लेमन V1। ये भी 325 की 20 पीसेस आते हैं। ये टैक्टाइल स्विचेस हैं, इसमें की प्रेस करने पर आपको क्लिक का फील आता है लेकिन नॉइस बिल्कुल नहीं आती है। तो इसे टाइपिंग एंड गेमिंग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट रेड पांडा 325 की 20 पीसेस। ये टैक्टाइल स्विचेस हैं लेकिन साइलेंट नहीं है, नॉर्मल लीनियर स्विचेस जितना ही साउंड है लेकिन फील क्लिकी है। तो आप इसे टाइपिंग एंड गेमिंग के लिए परचेज कर सकते हो। नेक्स्ट है ओटेमो ट्रांसपेरेंट 325 की 20 पीसेस। ये लीनियर स्विचेस हैं एंड दिखने में काफ़ी प्रीमियम लगती है। स्विचेस काफ़ी स्मूथ हैं एंड ये लुक्स वाइज मेरी फेवरेट है। बाकी ये लीनियर है तो आप इसे गेमिंग के लिए चूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट है येलो सिल्वर। ये भी लीनियर है 325 की 20 पीसेस। ये काफ़ी लाइट एंड स्मूथ है तो आप इसे गेमिंग के लिए चूज़ कर सकते हो। एंड लास्ट है ओटेमो ब्लैक। ये लीनियर स्विचेस हैं 125 की 20 पीसेस। ये सेम ही हैं लाइक ओटेमो रेड, लेकिन ये थोड़ी हार्ड है प्रेस करने में। इसमें प्रेस करने में ज़्यादा ही एफर्ट लगाना पड़ता है। तो अगर आपको हार्ड स्विचेस पसंद नहीं हैं तो आप इसको अवॉइड करना। तो ओवरऑल सारे स्विचेस का आइडिया हो गया होगा कि आपके लिए इनमें से बेस्ट कौन सी हैं। बाकी मेरी फेवरेट स्विचेस की बात करूँ तो नंबर 1 पे है साइलेंट हनी पिच V1, मोस्ट साइलेंट स्विचेस। नंबर 2 पे है येलो सिल्वर, लाइट एंड काफ़ी स्मूथ। नंबर 3 पे है साइलेंट लेमन V1, टैक्टाइल फील के साथ साइलेंट है। नंबर 4 पे है ओटेमो क्लियर, लुक्स वाइज काफ़ी अच्छी है। नंबर 5 पे है ओटेमो रेड, काफ़ी कम प्राइस में लीनियर स्विचेस का एक्सपीरियंस देती है। नंबर 6 पे है रेड पांडा,
ओके ओके है, इतनी कुछ खास नहीं है। बाकी ये लास्ट की दो स्विचेस मेरी यूसेज में अच्छी नहीं है। ब्लू स्विचेस काफ़ी लाउड हैं एंड ब्लैक स्विचेस में ज़बरदस्ती का एफर्ट लगाना पड़ता है। बाकी आपका क्या ओपिनियन है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। पेस्ट, कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा शाही लौंग, थोड़ी काली मिर्च भी डाल देते हैं इसके अंदर। डालते हैं ये नमक, अरे फ्लेवर भी आ जाएंगे और मुंह में भी नहीं आएगा ये।